नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं ऐसे पौधे के बारे में जानकारी दूंगा जो मानव शरीर के लिए लाभकारी है। जानकारी देने से पहले आपसे निवेदन करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। इस पौधे का नाम सरीजना होता है और ये पौधा ज़्यादातर नदियों के आसपास मिलता है। दोस्तों, ये पौधा एक ऐसा पौधा है जिसके फूल सूंघने से जुखाम में आराम मिलता है और इसकी पत्तियों को पीसकर अपने चेहरे पर लेप करने से चेहरे के दाग धब्बे जड़ से ही खत्म हो जाते हैं और जिंदगी में कभी नहीं होंगे। और अगर आपके जोड़ों में दर्द है तो इसके पत्तों को गरम कर जोड़ों की जगह बांधने से दर्द में रिलीफ मिलती है और इसकी पत्तियों को पानी में उबालकर पानी को पीने से खांसी जुकाम खत्म हो जाती है और गरम कर पानी को पीने से एसिडिटी भी खत्म हो जाती है। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक, कमेंट व शेयर जरूर करना। धन्यवाद।